हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अनुस किचन में। आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ आटे का हेल्दी चीला, जिसमें मैंने ना तो इनो का यूज़ किया है और ना ही सोडा का यूज़ किया है और ना ही बैटर को फर्मेंट होने के लिए रखा है। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है और इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही झटपट बनने वाला नाश्ता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 1 कप आटा लिया है। 1 कप आटा में हम आधा कप दही लेंगे। यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून जीरा लिया है, आप चाहें तो अजवाइन भी ले सकते हैं। 3-4 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर लिया है। 3-4 टीस्पून मैंने गरम मसाला पाउडर लिया है। गरम मसाला पाउडर से टेस्ट जो है चीला का बहुत अच्छा आता है। नमक लिया है स्वाद अनुसार। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बैटर तैयार करेंगे। मसाले को इस तरीके से आटे में मिक्स कर लेंगे और बैटर तैयार करेंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बैटर तैयार कर लिया है। जब बैटर हमारा तैयार हो जाए तो हमें इसमें सारी सब्जियां मिला लेनी है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा टमाटर लिया है, थोड़े से पत्ता गोभी लिए हैं, इसे कट कर लिया है, थोड़े से बीन्स लिए हैं, थोड़े से मटर के दाने लिए हैं। इन सभी को मैं बैटर में मिला लूँगी। आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो ये देखिए, ये आटे का बना है और इसमें सारी सब्जियाँ हैं, तो ये बहुत ही पौष्टिक नाश्ता है। तो ये देखिए, मैं सभी सब्जियों को अच्छे से मिला लूँगी बैटर में। तो ये देखिए, मेरा बैटर बन के तैयार हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर लूँगी। धनिया पत्ता को भी हम मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए, हमारा बैटर बन के तैयार है। अब मैं चलती हूँ इसे बनाने की तरफ। तो यहाँ पे मैंने गैस ऑन करके तवा को गर्म कर लिया है। तवा गर्म होने पे मैं इस तरीके से हम ऑयल लगा लेंगे बीच में। तो मैंने यहाँ पे बीच में ऑयल लगा लिया है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और बैटर को डालेंगे तवा पे। तो ये देखिए, यहाँ पे हम इस तरीके से बैटर को डाल के फैला देंगे थोड़ा सा, जिससे चीला का जो है वो शेप सा बन जाए। और गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे। एकदम से हमें हाई फ्लेम पे बैटर को नहीं डालना है, नहीं तो चीला जो है हमारा जल जाएगा और सब्जियां भी जो है इसमें वो कच्ची रह जाएंगी। चीला जो है वो अच्छे से पकेगा नहीं। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें 3 मिनट तक पकाना है। जब इस तरीके से पक जाए तो हमें दूसरी तरफ पलट देना है इसे, जिससे दूसरी साइड से भी अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें इसे फ्लिप कर देना है। थोड़ा सावधानी से पलटें। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें 2 मिनट तक पकाना है। 2 मिनट के बाद हम इस तरीके से चेक कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारा चीला जो है वो अच्छे से परफेक्ट बन गया है। अब हम इसे फोल्ड करके प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से मैं बाकी के चीले बना लूँगी। दोबारा से हमें इसी तरीके से मैंने इसमें ऑयल लगाया है। यहाँ पे मैं नॉनस्टिक तवा का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मुझे ज़्यादा ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अगर आप दूसरा तवा यूज़ कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा दूसरी तरफ भी ऑयल लगा लें, नहीं तो दूसरी तरफ आप जब चीला को पकाएंगे तो वो चीला जो है आपका चिपक जाएगा तवा में। तो ये देखिए, इस तरीके से हम दोबारा से इसे पलट देंगे और दूसरी साइड से पकाएंगे। दूसरी साइड भी हमें 2 से 3 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाना है। तो ये देखिए, परफेक्ट बन गया हमारा चीला बिल्कुल। चलिए अब चलते हैं हम इसकी प्लेटिंग की तरफ। तो इसे मैंने तीखी हरी चटनी और टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। तो ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी यूज़फुल लगे तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।